तो गाइस पिछली वीडियो में एक भाई का कमेंट है कि ब्रो प्लीज 0300 को ट्राई करो। तो आज की वीडियो में चीट कोड को ट्राई करेंगे, देखते हैं चीट कोड काम करता है या नहीं। लेकिन गाइस चीट कोड को ट्राई करने से पहले अगर आप इंडिया से हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। देखते हैं इंडिया से कौन कौन हमारी वीडियो देखता है। और साथ ही साथ अगर आपको गेम के अंदर कोई चीट कोड पता है तो कमेंट सेक्शन में बता दो, अगली वीडियो में उस कोड को ट्राई करेंगे। तो चलिए अभी चीट कोड को ट्राई करते हैं। तो मैंने अपना मोबाइल निकाल लिया, मैं इस पे टाइप करता हूँ 0300। जैसे मैं इस पे डायल करता हूँ देख सकते हैं गाइस मेरे सामने टार्जन द मॉन्स्टर कार आ चुकी है जो काफी ज्यादा शानदार लग रही है। देख सकते हैं चीट कोड काम करता है और एकदम रियल भी है।